بزم کی ابتدا کر رہا ہوں، اپنے مالک کا میں نام لے کر شام کی ابتدا کر رہا ہوں، یا خدا آبرو رکھنا میری، تیری حمد و ثنا کر رہا ہوں۔ تو نوازے تو بن جائے قسمت، میرے سجدوں کی کیا ہے حقیقت، تیری چوکھٹ پہ سر کو جھکا کر فرض اپنا ادا کر رہا ہوں۔ مالک کائنات کو یاد کرتے ہوئے حمد و ثنا کے بعد، سب سے پہلے تو اتر پردیش سرکار کے تحت فخر الدین علی احمد میموریل کمیٹی کی جانب سے آزاد ویلفیئر اور ایجوکیشنل سوسائٹی کی شاخ آزاد تھیٹر کی پیشکش شوکت تھانوی کا لکھت اردو ڈرامہ موما خاتون غلط فہمی کی اس پیشکش کے تمام مہمانوں کا ہم بڑے عزت و احترام کے ساتھ استقبال کرتے ہیں، خیر مقدم کرتے ہیں، آپ سبھی کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کسی کا نام لیا، کسی کا نام جھوٹا تو شکایت ہوگی، اس لیے تمام حاضرین کا مجموعی طور پر سامہک روپ سے خیر مقدم کرتے ہیں، خوش آمدید کرتے ہیں اور آپ کو ہاردک ابھینندن کرتے ہیں۔ ایک طرف جہاں خوشی کا ماحول ہے کہ ہم تھوڑی دیر میں ایک اردو کا ایک بہترین ڈرامہ دیکھنے جا رہے ہیں، ساتھ ساتھ پورے اردو ادب میں، پورے ساہتیہ جگت میں آج ایک افسوس کی بھی لہر ہے کہ ہمارے درمیان سے ایک ایسی شخصیت اٹھ گئی ہے جو کسی تعارف کے محتاج نہیں، اور بذات خود میں اس بات سے اتفاق رکھتا ہوں کہ وقت سے بہت پہلے وہ چلے گئے۔ آپ سمجھ سکتے ہیں میں کس کو یاد کر رہا ہوں، انور بلال پوری، ایک ایسا نام جس نے ساہتیہ جگت میں جو مقام حاصل کیا تھا وہ کم لوگوں کو نصیب ہوتا ہے، اور ویسے بھی جہاں قومی یکجہتی کی بات ہوتی ہے، آپسی رواداری کی بات ہوتی ہے، شاعری میں بہت سارے ایسے پریوگ کرنے کی بات ہوتی ہے جس میں انسان دوستی اور انسانیت سے محبت صاف جھلکتی ہو، تو اس میں انور جلال پوری صاحب کا نام سر فہرست آیا کرتا تھا، آیا کرتا رہے گا۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ موجودہ دور میں جو حالات نہ صرف ہندوستان بلکہ پوری دنیا کے ہیں، جس میں نفرت کی آگ پھیلائی جا رہی ہے، اس میں ایسے شاعروں کی، ایسے ساہتیکاروں کی، ایسے ادیبوں کی اور زیادہ ضرورت ہوا کرتی ہے، اور ایسے میں ان کا چلا جانا ایک بہت بڑا نقصان ہے، نہ صرف ہندوستان کا بلکہ پوری دنیا کے لیے۔ کیونکہ کسی نے کیا خوب کہا ہے کہ نفرت کی بیماری بڑھتی جاتی ہے، اپنی ذمہ داری بڑھتی جاتی ہے، اور وہ ہمیں چھوڑ کر گئے۔ آئیے خراج عقیدت کے طور پر، نہ صرف رسمی طور پر بلکہ دل کی گہرائیوں سے ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے ایک منٹ کے ہم لوگ کھڑے ہو کر ان کو خاموش خراج عقیدت مون شردھانجلی ارپت کریں، ان کی مغفرت کی دعا کریں۔ ایک منٹ کے لیے خاموش رہ کر آپ حضرات تشریف رکھیں۔ موت اس کی ہے کرے جس کا زمانہ افسوس، موت اس کی ہے کرے جس کا زمانہ افسوس، یوں تو دنیا میں سبھی آئے ہیں مرنے کے لیے۔ ان کی خراج عقیدت کے بعد آئیے باقاعدہ رسم، دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے، دستور بھی ہے، اور وہ رسم یہ ہے کہ کسی بھی اچھے کام کی شروعات ہماری تہذیب یہ کہتی ہے، ہماری گنگا جمنی سنسکرتی یہ کہتی ہے کہ شمع روشن کر کے آغاز کیا جاتا ہے۔ ویسے بھی آج کے زمانے میں ہم اندھکار کا، اندھیرے کا نہ صرف ذکر کرتے ہیں بلکہ رونا روتے ہیں، اور میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ہم اپنے اپنے حصے کا ایک ایک چراغ روشن کر دیں تو پوری دنیا میں کہیں اندھیرا نہیں رہے گا، کہیں جہالت نہیں رہے گی، کہیں نفرت نہیں رہے گی۔ اور اسی طرح یہ تالیاں اس بات کی گواہ ہیں کہ آپ سبھی وہ لوگ ہیں جو آج پوری دنیا اگر دماغ سے کام لینے لگی ہے تو ہم سب ابھی بھی دل سے کام لیتے ہیں، اور جو لوگ دل سے کام لیتے ہیں وہ دماغ سے کام اس لیے نہیں لیتے ہیں کہ دماغ کیلکولیشن کرتا ہے کہ ہمیں کہاں فائدہ ہے، کہاں نقصان ہے، اور ہمیشہ ایسے لوگ نفرت پھیلایا کرتے ہیں کیونکہ ان کا ذاتی مقصد، ذاتی مفاد ہوتا ہے۔ میں بہت خوشی کے ساتھ اس بات کو کہہ سکتا ہوں کہ آج جتنے بھی سامعین، جتنے بھی درشک، جتنے بھی شائقین، میرا یہ ہمیشہ کی طرح ماننا ہے کہ دل کی محفل تیری یادوں سے سجا دی جائے، ہو گیا وقت
कोई शमा जला दी जाए। शमा रोशन करने के लिए मैं थिएटर की कुछ हस्तियां हमारे दरमियान मौजूद हैं, थिएटर के बड़े सीनियर आर्टिस्ट सीनियर डायरेक्टर्स मौजूद हैं। मैं अपनी सोसाइटी की तरफ से, अपनी कमेटी की तरफ से, अपने सेक्रेटरी साहब से, जनाब एम के अख्तर साहब से गुजारिश करूँगा, जो कि सेक्रेटरी हैं आज़ाद वेलफेयर और एजुकेशनल सोसाइटी के और आज मेज़बान की हैसियत भी रखते हैं, उनसे गुजारिश करूँगा कि अपने उन मेहमानों को, अपने उन सीनियर्स को लेकर स्टेज तक आए ताकि शमा रोशन की जा सके। मैं आवाज़ देता हूँ जनाब रहमान खान साहब सीनियर डायरेक्टर हैं, उनसे गुजारिश है बराए करम स्टेज पर तशरीफ लाएं। मैं अख्तर साहब से गुजारिश करता हूँ उनको अपने साथ लेकर आएँ। अनिल मिश्रा जी गुरु जी के नाम से जिन्हें हम इज्जत एहतराम के साथ जानते हैं, उनको भी स्टेज पर बुलाना चाहेंगे। धर्मश्री जी वो भी एक सीनियर आर्टिस्ट की हैसियत से, सीनियर डायरेक्टर की हैसियत से इस कला के क्षेत्र में अपना एक खास मुकाम रखते हैं, उनसे भी गुजारिश है बराए करम अपने करकमलों से, अपने हाथों से, मुबारक हाथों से शमा रोशन करने के लिए आप भी शामिल हों। सुखद संयोग है और आप लोगों के हाथों से शमा रोशन हो रही है। कहते जब शमा रोशन होती है और अगर हम लोग तालियां बजा दिया करते हैं तो ऐसा लगता है कि हम सब शामिल हो गए, हम सब शामिल हो जाए, सम्मिलित हो जाए शमा रोशन होने में, दीप प्रज्वलित होने में। आज़ाद वेलफेयर एंड एजुकेशन सोसाइटी और आज़ाद थिएटर की जानिब से मैं अपने सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करूँगा कि अपने इन खास मेहमानों को इज्जत एहतराम के एक निशानी के तौर पर, सम्मान के प्रतीक के रूप में अंग वस्त्रम के द्वारा उनका इस्तकबाल करने के तौर पर, एक अंग वस्त्रम के द्वारा एक शॉल के जरिए इस्तकबाल। इज्जत एहतराम सिर्फ हमारी सोसाइटी की जानिब से नहीं बल्कि हम सब मिलकर दे रहे हैं, तालियां हम सब की बजे तो लगे, हम सब इस्तकबाल कर रहे हैं, खैर मुकदम कर रहे हैं अपने मेहमानों का। मौका है ड्रामा देखने का, प्ले देखने का और वक्त जाया नहीं करना चाहते, लेकिन कहते हैं कि जब अपने बड़े, अपने सीनियर अगर हमारे दरमियान होते हैं तो उनका आशीर्वाद ले लेना हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। मैं आप तीनों में से उनकी प्रतिनिधित्व करते हुए, नुमाइंदगी करते हुए जनाब अनिल मिश्रा साहब से। मैं भी नाटक देखने ही आया हूँ और बोलना क्या है, नाटक ही अपनी बात रखेगा आप लोगों के बीच में और जितनी विलम्ब हुआ है उसको जब नाटक आपके बीच आएगा तो मुझे लगता है कि वो सारी शिकायतें और वो तनाव आपके दूर हो जाएंगे। बाजी का ये बहुत अहम हिस्सा होता है कि हम हदिया तशक्कुर पेश करें, जितने भी तमाम हाजिरीन आए हैं उन सबका शुक्रिया अदा करने के लिए मैं सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करूँगा बराए करम हदिया तशक्कुर वोट ऑफ थैंक्स पेश करने की समर्थ वाला। आप सभी के लिए आने का बहुत बहुत शुक्रिया। आज का जो टॉपिक है ये एक समाज के लिए मैसेज है और हमें उम्मीद है कि आप यहाँ से जब जाएंगे तो कोई ना कोई एक मैसेज ले लीजिए और हर आदमी अगर एक एक मैसेज पे अमल करने लगेगा तो उम्मीद है कि जो हमारा समाज सुधारने का जो हम लोगों का एक तरीका है उस पर एक बहुत बड़ा काम होगा। उर्दू ड्रामे की लंबी तारीख है, एक हिस्ट्री है, उसे बयान करके मैं आपका वक्त ज़ाया नहीं करना चाहूँगा। इतना ज़रूर है कि मौजूदा दौर में अगर हुकूमत उत्तर प्रदेश के इदारे की बात करें, फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी की, तो ये कैसा वाहिद इदारा है जो मुल्क सतह पर यानी पूरे देश स्तर पर उर्दू ज़बान और अदब की तरवीज नशात के लिए, उसकी तरक्की के लिए खिदमत अंजाम दे रहा है। ये इदारा अपने क़याम से अब तक बड़ी तादाद में बहुत सारे मसौदों की इशात में मानी उर्दू की खिदमत के लिए खास तौर पे फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी कर रही है, जिसका जिक्र करना ज़रूरी है। तकरीबन 75% के आसपास की माली इमदाद देना उन तमाम मसौदों को उनकी इशात के लिए, साथ साथ उर्दू अरबी फारसी के PhD और डिलीट स्कॉलर्स के तहकीकी मुकालों की कंपोजिंग पर माली इमदाद देना, फखरुद्दीन अली अहमद के नाम से मंसूब गोल्ड मेडल स्कीम के तहत मुल्क की तमाम यूनिवर्सिटी से MA BA उर्दू फारसी या अरबी में इम्तियाजी नंबर पाने वाले तलबा तलबात को उनके हैसियत के मुताबिक, उनके रिकॉर्ड के मुताबिक, उनके नंबर के मुताबिक 15,000 रुपये की खेती को बढ़ावा देने के लिए मुख्तलिफ तकारीब के इनका के साथ साथ फखरुद्दीन अली अहमद यादगारी खुतबात और अदबी सेमिनार वगैरह का इनका कराना और अदबी सरगर्मियों के मुतालिक सेमाही खबरनामा की इशात करना, ये इदारा आप हजरात के ताउन और ज़ाती दिलचस्पी से
उर्दू की खिदमत अंजाम दे रहा है। इसकी तरवीज और तरक्की से मुतालिक अगर आपके जहन में भी किसी तरह की कोई मशवरे हो, कोई तावन हो, तो आप कमेटी को सीधे तौर पर रब्ता कायम कर सकते हैं। बहुत सारे काम पिछले 2016, 2017 और 2017-18 में इस कमेटी ने किए हैं, जिसमें मुशायरा, सेमिनार, उर्दू ड्रामा जिनमें शामिल है अनारकली, साथ साथ उर्दू के ड्रामा के साथ साथ हमने शाम गजल के जरिए भी उर्दू की तरवीज और तरक्की में योगदान दिया है। अभी हाल ही में लेक्चर और शाम गजल का अखिल भारतीय मुशायरा साथ साथ इनकाद किया गया आगरा में, 14-15 नवंबर की बात है। और अभी बिल्कुल पिछले महीने यानी 30 दिसंबर को ही एक सेमिनार का केरल में इनकाद किया गया फखरुद्दीन अली अहमद मेमोरियल कमेटी की जानिब से। ये तो मुख्तसर तारुफ था कमेटी का। आइए आज के, जैसा कि गुरुजी ने कहा कि जब आप प्ले देखेंगे, जब आप इस ड्रामे को देखेंगे तो आपकी सारी थकान, आपकी सारी शिकायतें दूर हो जाएंगी। मोम्मा खातून, यकीनन खातून हमेशा से एक मोम्मा रही है, अपने अपने अंदाज में लोग उसे सुलझाने की कोशिश करते रहे हैं और हमेशा एक गलत फहमी में जिंदगी गुजारते रहे हैं, इसी तरह का उन्वान आज का भी है। शौकत थामी साहब के तख्लीक में उर्दू तंज़ो मज़ाक का जहाँ तक ताल्लुक है तो उनकी बहुत सारी तख्लीक हमारे सामने हैं, उनमें से उर्दू ड्रामा मोम्मा खातून एक उनके अफसाने के अंदाज में लिखे गए इस ड्रामे को पेश किया जा रहा है। शौकत थामी साहब का अफसाना बेस्ड ड्रामा है, जिसमें खातून यानी औरत को कम इल्मी के तौर पर और जहन के उस जोजा के सामने उसे हमेशा नीचे दिखाने की कोशिश करते रहे, कम इल्मी का जिक्र करते रहे और बार बार ये कहते रहे कि फलां की बीवी कितनी पढ़ी लिखी, कितनी अकलमंद है, और अपनी बीवी को हमेशा वो नीचे दिखाने की कोशिश करते रहे। जब उनकी अहलिया ये बात सुना करती थी तो धीरे धीरे मुस्काती रहती थी, क्योंकि वो खुद भी एक अफसाना निगार थी लेकिन उनको अपने शौहर को नहीं बताती थी और वो अफसाने लिखा करती थी और अपनी एक सहेली के जरिए उनको एक रिसाले में, एक मैगजीन में उनको एक साथ छुपाने की कोशिश भी करती रहती थी। धीरे धीरे करके जब ये बात सामने आती है और आखिर में जब उनको मालूम होता है, अफसाना निगार साहब को तो बड़े शर्मिंदा ही नहीं होते बल्कि अपने आप को ये तालियां भी बता रही है कि बिल्कुल आपको ये पूरा सब्जेक्ट बहुत अच्छा लगा। और इसी तरह का हर एक घर में कोई ना कोई किस्सा ज़रूर होता है। हम लोग खातून को, औरतों को ये सोचा करते हैं कि वो कम दिमाग हैं, उनके पास अकल ही नहीं है, या हमेशा ये अक्सर होता है कि हम अपने घरों की औरतों को हमेशा कमतर आका करते हैं। इसी तरह की कोशिश इसमें की गई और जब यहाँ से आप उठकर जाएंगे तो आज शायद एक नई सोच जहन में लेकर जाएंगे, ये कोशिश की गई है। निर्देशक जिस नौजवान ने किया है उनका नाम है फजैल, एक युवा निर्देशक है जो समाज में फैली हुई बहुत तरह की कुरीतियों के खिलाफ समाज को जागरूक करने में, समाज को जगाने में बहुत सारे संदेश देने वाले काम करते रहते हैं, उसके लिए कोशिश करते रहते हैं। और आज़ाद थिएटर से जुड़े रहकर उन्होंने सामाजिक समस्याओं पर बहुत सारे काम किए हैं, जिनमें अब तक वो मासूम कली, टूटे पत्ते, धरती, तौबा तौबा, गलत फहमी जैसे सफर नाटकों का निर्देशन कर चुके हैं। मोम्मा खातून गलत फहमी में भी परिकल्पनाओं का सफल निर्देशन करने का प्रयास किया है जनाब मोहम्मद फुजैल साहब ने। मैं समझता हूँ इससे ज़्यादा भूमिका की आवश्यकता नहीं है। अगर वाकई आप लोग, हम लोग सब लोग तैयार हों, क्योंकि मंच के पीछे न सिर्फ तैयार बल्कि सारे के सारे आर्टिस्ट बेकरार हैं, तो आइए, आप भी बेचैन थे और मैं भी बेकरार था, लीजिए वो आ रहा है जिसका इंतजार था, उर्दू ड्रामा मोम्मा खातून गलत फहमी, आपकी पुरखलूस। ससुराल की तरफ से, और ससुराल में भी खुद बदौलत भी को सबसे ज्यादा जल्दी थी, शादी ठहर चुकी थी, रिश्ता तय था, बल्कि अब्बा जान तो यहाँ तक तैयार थे कि निकाह हो जाए और रुखसती कुछ दिनों के बाद, तब तालीम इस तरह अधूरी ना रहेगी। मगर आप थे कि हथेली पर सरसों जमाए, अपने तमाम हौसलों को अपने इन जल्दबाज दामाद साहब पर कुर्बान कर दिया और मुझको स्कूल से उठाकर ससुराल भेज दिया गया। अब आप ही बताएं कि मेरी इस जिहालत की जिम्मेदारी किस पर है, मुझ पर, मेरे वालदेन पर, या खुद इन हजरात पर? मगर जालिम मर्द तो
फितरती तौर पर इसके आदि हैं, यही कि अपने तमाम गलती और खामियों की जिम्मेदारी भी औरत पर ही रखते हैं। चुनांचा अब मैं अपने जहालत की जिम्मेदार खुद थी और अपने खाविंद मिजाजी के इस प्यार पर कतन पूरी न उतरती थी जो उन्होंने अपनी शरीके हयात के लिए कायम कर रखा था, जो मैं उनकी आधी बेहतर नहीं बल्कि मानवीय हैसियत से आधी बदतर थी। वो चाहते थे कि उनकी बीवी एक आला दर्जे की लिखने वाली औरत हो जिसकी अदबियत का डंका कुछ इस तरह बज रहा हो कि उसके कलम के जुम्बिशों को उर्दू लिटरेचर का खत तकदीर समझा जाता हो और ऐसी इल्म का समुंदर कि मिल्कियत पर अपनी सोसाइटी में वो सरफराज और नुमाया हो सके ताकि दुनिया इनको एक काबिले रश्क शौहर समझे। मगर यहाँ ये हाल था कि चंद्र सिंह कुतुब के आगे सिफर के अलावा और कुछ न था। स्कूल के चंद दर्जे पास करने वाली लड़की से इस किस्म की बुलंद तवक्कियात जाहिर है कि पूरी नहीं हो सकती और यही वजह है कि मैं अपने साहब जौके अदब शोहर की शरई बीवी तो जरूर थी मगर अदबी बीवी हर किस का थी। शोहर की तरफ से जिस तवज्जो की हकदार एक बीवी हो सकती है वो मेरी किस्मत में ना था। मेरा मकसद ये नहीं है कि मेरे शोहर का तरीका या तर्ज अमल मेरे साथ खुदा न खास्ता कुछ नागवार था या वो मेरे साथ कोई बेरुखी बरतते थे या बीवी के हुकूक में उनकी तरफ से कोई कोताही हुई थी। जी नहीं, ये सब कुछ था और बहैसियत एक बीवी के मेरे लिए किसी चीज की कोई कमी ना थी। मगर बीवी तन्हा बीवी तो नहीं होती, वो बेहतरीन दोस्त भी होती। वो अपने शोहर की सबसे बड़ी सोसाइटी होती, वो अपने शोहर की दिलचस्पियों की अकेली मरकज होती। इस एतबार से अगर मैं ये कहूँ कि मैं उन ताल्लुकात में कमी पाती थी तो मुझको इस कमी का एहसास यकीनन अफसोस के साथ होना चाहिए। मगर मेरी हिमाकत की तारीफ कीजिए कि मुझे मुद्दतों इस बात का एहसास ही नहीं हुआ और हुआ भी तो अजीब दिलचस्प तरीके पर और सभी चीजों को करीने से लगवा देती।
है।